स्वागत है आप सभी का वीआर रोलिन में और ये है डू यू नो का अगला एपिसोड सोचिए ट्रेनों में व्हील की जगह अगर टायर होते तो क्या होता आम रास्तों पे चलने वाले टायर और व्हील में सिर्फ एक रबर का अंतर होता है जैसा कि आपने देखा होगा पंचर बनाने वाला जब साइकिल के पहिए के ऊपर से रबर टायर निकाल देता है तो वो ट्रेन के व्हील जैसा दिखता है आम टायर की कुछ खासियत होती है जो व्हील को टायर से अलग बनाती है ट्रेन का व्हील पूरा स्टील से बना होता है और इस तरीके से बनाए गए व्हील को मैन्युफैक्चरिंग कहते हैं व्हील इस दुनिया में रबर से पहले आया और रबर का व्हील में इस्तेमाल करना हमें स्कॉटलैंड के डनल जी ने सिखाया व्हील का इस्तेमाल ट्रेनों में होने के पीछे कई कारणों में से एक यह है कि व्हील का सस्ता मजबूत और टिकाऊ वाला हिसाब, वरना रात के अंधेरे में ट्रेन का पंचर बनाने कौन आएगा? आपके स्क्रीन में जो दिख रहा है वो है दुनिया का सबसे पुराना व्हील व्हील बनाना ज्यादा मुश्किल नहीं है सीधे सीधे कहें तो कोई भी मजबूत गोलाकार आकार की वस्तु जिसके बीच में एक्सल हो और वो एक्सल उसको घूमने में मदद करे बस और हो गया व्हील तैयार सोच में पड़ गए आखिर रबर टायर वाले ट्रेन इस दुनिया में है भी या नहीं आपकी जिज्ञासा मैं अब भी दूर कर देता हूँ आपके सामने पेश है मॉन्ट्रियल मेट्रो इकलौता ऐसा मेट्रो ट्रेन सिस्टम जहाँ ट्रेनों में रबर टायर का इस्तेमाल होता है आशा करता हूँ आप सभी को यह वीडियो अच्छा लगा होगा जाने से पहले इस वीडियो में देखिए नागपुर जंक्शन जहाँ भारत के उत्तर से लेकर दक्षिण और पूर्व से लेकर पश्चिम में जाने वाले ट्रैकों का मिलन होता है अभी तक के लिए इतना ही फिर मिलेंगे अगले वीडियो में